नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है दिमाग के लिए। जैसे कि दिमाग से आपके जो प्रॉब्लम आ रही है कानों में, टिनिटस की प्रॉब्लम, जैसे कि आवाज़ आना और कंटिन्यू आवाज़ आती है ये, और बहुत तेज़ी के साथ आती है और 24 घंटे रहती है। और ये सिम्टम्स क्या होते हैं ये मैं आज आपको बताऊंगा, क्यों होते हैं, लक्षण क्या है। और इसमें बहुत लोग जो प्रयोग कर रहे हैं अपना डॉट लगाने का, मेरे पास जो आते हैं बताते हैं जी हम तो ये लगा लेते हैं, थोड़ा आराम मिल जाता है। कुछ लोग म्यूजिक का सहारा ले लेते हैं, डॉट अपना कोई भी लीड कान में लगाई अपना या डॉट लगाई, तो ये आपको नहीं करना है। क्योंकि इससे आपको क्या परेशानी होने वाली है दिमाग में, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसमें आपकी कोई नस डैमेज भी हो सकती है, नस सूख भी सकती है, आपका दिमाग भी सूख सकता है। कोई भी इसमें डॉट का प्रयोग ना करें, कोई भी कान में लीड लगा के कोई भी म्यूजिक ना सुने, क्योंकि आवाज बढ़ी आपकी जो जो आवाज कान से आ रही है वो तेज जो आ रही है, वो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके साथ क्या होने वाला है। तो यहाँ अपने आप को आपको बचाना है, डॉट का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है। और बहुत लोग तो इसमें आत्महत्या कर लेते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं करना आपको। इसका इलाज है, अंग्रेजी दवाइयों में इसका कोई भी इलाज नहीं है, ना ही कोई होम्योपैथिक में इसका इलाज है। और बहुत लोग होम्योपैथिक पे अंग्रेजी दवाइयाँ काफ़ी समय से खा रहे हैं और कंटिन्यू खाते जा रहे हैं। तो यहाँ अपने आप को बचाना है, कोई फायदा नहीं है। 4 साल 5 साल 6 साल से आप दवाई खा रहे हैं और आपकी ये प्रॉब्लम्स ठीक नहीं हो रही है, तो वो दवाई खाने का फायदा क्या है। आपका डाइजेशन प्रॉब्लम भी होने जा रहा है, आपकी पेट की भी प्रॉब्लम्स हो गई है, आपके गले में भी सिम्टम्स आ गए हैं। और आप दवाई खा खा के इसमें क्या होता है, आपका पेट जो होता है ये खराब हो जाता है, इसमें आपको गैस की प्रॉब्लम्स हो जाती है और कब्ज के सिम्टम्स आ जाते हैं। और आपके सिम्टम्स ये जो होते हैं दिमाग के भी बढ़ते चले जाते हैं। तो यहाँ जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, बहुत लोग इसमें जो है जो अंग्रेजी दवाइयाँ खाते हैं, तो उसमें क्या होता है, आपके सिम्टम्स तो बढ़ रहे हैं लेकिन आवाज़ आपकी वहीं की वहीं है। इसमें आवाज़ में आपको कभी भी फ़ायदा नहीं होने वाला। जो अंग्रेजी दवाइयाँ खा रहे हैं या होम्योपैथिक अपने आप जाके ले रहे हैं, तो यहाँ अपने आप को आपको बचाना है। और इसमें क्या होता है, मैं सिम्टम्स आपको बताने जा रहा हूँ, लक्षण इसके क्या हैं। जैसे आपका आवाज़ का सिम्टम्स ये आता है, या तो आपके कभी चोट लगी हो, एक्सीडेंट हुआ हो, आपका दबाव बना हो आपके सर में, आप बेहोश हो गए हों, तो या आपका कोई कभी ब्लड प्रेशर आपका बढ़ा हो और आप उसमें आपको पता नहीं चला, और बीपी की आप गोली खाते नहीं हैं, तो इसमें ये सिम्टम्स आते हैं। और ये सिम्टम्स जो होते हैं, और ये आपको पता नहीं चलता ये कब हुआ और कैसे हुआ, कहाँ से ये प्रॉब्लम्स आई, कुछ आपको इसमें ज्ञान नहीं होता है। तो इसमें आपको आवाज़ आ रही है, बस फिर आपको परेशानी शुरू हो जाती है कि अब क्या करें। तो इसमें एक तो आपको फोकस करना, जैसे कि आप किसी चीज़ को फोकस करेंगे या कोई काम करने की कोशिश करेंगे, तो आपकी घंटी जो आवाज़ है ये आवाज़ शुरू हो जाएगी। तो एकदम आप उस चीज़ से हटेंगे, जो आप काम कर रहे हैं उससे आप एकदम अलग हो जाएंगे और अपने आप को कंसंट्रेट करना शुरू कर देंगे कि आवाज़ शुरू हो गई है। और वो धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है और बहुत तेज़ी के साथ आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ जो आती है, इसमें एक तो अपना ब्लड प्रेशर का ध्यान रखें। जो बीपी वाले लोग हैं वो अपना ब्लड प्रेशर का ध्यान रखें, गोली अपना निरंतर खाते रहें और कोई भी गर्म चीज़ का प्रयोग ना करें। अब मैं इस पे परहेज पर आ रहा हूँ कि आपको इसमें क्या क्या आपको नहीं खाना चाहिए। तो लक्षण मैंने आपको बताए और भी बताऊंगा। तो इसमें परहेज जो है आपको क्या करना है, मैंने हर वीडियो में, मेरी शायद ये दूसरी तीसरी वीडियो है, हर वीडियो में मैं परहेज बताता हूँ, सब में अलग ही होता है। तो आपको हर वीडियो को देखना चाहिए और उसको नोट कर लो। आप जो जो परहेज हैं उन परहेजों को आप नोट कर लीजिए, वैसे ही आप करें तो आपकी जो समस्या है ये कम हो जाएगी, बढ़ेगी नहीं, रुक जाएगी।
ठीक नहीं होएगी, रुक जाएगी एक जगह पे आके, और इसमें आप फिर अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं। तो परहेज पे हम सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं। अपनी दवाई देने से पहले हम लोग सभी से कहते हैं, सभी लोगों को बोलते हैं कि आप परहेज पर आपको ध्यान देना है और आपकी प्रॉब्लम्स ये जड़ से ख़त्म होगी। तो अब इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ क्या खाना है, आपको क्या पीना है, क्या खाना नहीं है और क्या पीना नहीं है। आपको कॉफ़ी बिल्कुल नहीं पीनी। चाय का इस्तेमाल आप एक बार कर सकते हैं, गुनगुनी हल्की चाय, गरम चाय नहीं। कॉफ़ी तो बिल्कुल भी भूलकर भी मत पी लेना। गरम मसाला बिल्कुल नहीं खाना है आपको। और जैसे कि कोई भी गरम चीज़ जैसे ड्राई फ्रूट्स वगैरह ये बिल्कुल नहीं लेने। और जितना आप ड्राई फ्रूट से बचेंगे ये तो बिल्कुल भी नहीं लेने आपको। गरम चीज़ों का बिल्कुल सेवन नहीं करना। और खाना भी आप जो है ठंडा खाना खाइए। गरम रोटी ना खाएं, ठंडी रोटी खाएं, ठंडी सब्जी खाएं। फ्रिज में रखी हुई नहीं खाएं, बाहर रखी हुई हो, ठंडी हो, गरम नहीं होनी चाहिए। तो आपको दिक्कत कम होगी और आपकी जो परेशानी है ये बढ़ेगी नहीं। जितना आप गर्म चीज़ों से दूर रहेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। दूसरा, ठंडी चीज़ें आप खा सकते हैं, आइसक्रीम खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। गुनगुना पानी की जगह आप हल्का ठंडा नॉर्मल पानी पीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके सिम्टम्स आवाज़ तक ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप जो है ठंडा पानी पी सकते हैं, घड़े का पानी पी सकते हैं, आइसक्रीम खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठंडे मौसम में जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जो सिम्टम्स हैं, जैसे आपका जो गर्म चीज़ खाएंगे तो ये बढ़ेगा एकदम, कभी भी आप खा के देखें एकदम बढ़ेगी आवाज़। और जैसे कि आप घर पे ही हैं तो घर का सादा भोजन खाइए, कोई भी एक्सपायरी वाली बाहर की चीज़ ना खाएं, जंक फूड की कोई भी चीज़ ना लें जैसे बाहर का बना हुआ। अपना घर का सादा भोजन खाइए बिना गरम मसाले। गरम मसाला तो भूलकर भी नहीं खाना, क्योंकि जैसे ही आप खाएंगे आवाज़ बढ़ेगी। तो यहाँ अपने आप को आपको बचाना है। सादा भोजन खाइए, सादे मसाले, अपना धनिया वगैरह ये सब आप हल्का मिर्च वगैरह, मिर्च भी ज़्यादा तेज मत खाना, लाल मिर्च को ना खाना। और हरी मिर्च भी आप खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें अपने आप को हल्का भोजन लेके चले। ग्रीन पेस्ट 8 से 10 पत्तियों का ग्रीन पेस्ट, पत्ता गोभी नहीं होनी चाहिए इसमें, पत्ता गोभी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए क्योंकि कीड़ा होता है इसमें। और किसी भी प्रकार के ग्रीन पत्ते, आप टमाटर के ऊपर जो ग्रीन पत्ते होते हैं वो तोड़ लीजिए और 8-10 पत्तियां कर लीजिए अलग अलग, 10-10 ग्राम। और इसमें आप ले लीजिए आप पुदीना या हरा धनिया, दोनों में से एक जरूर होना चाहिए। और इसको आप सिलबट्टे पर पीसें, नेचुरल मिलेगा, ड्रायर भी कर सकते हैं। आधा गिलास आपका पेस्ट बना तो इसमें आधा गिलास गुनगुना पानी डाल लीजिए, डालना गुनगुना ही है, और वो ठंडा ही हो जाएगा इसमें जाके, उसको आप पीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सुबह शाम ये उनके लिए भी जो 30 से ऊपर की उम्र के हैं, ब्लड गाढ़ा हो गया है या बीपी की समस्या है तो वो भी पिए। और जो छोटी उम्र के हैं 20-22 साल के या 18 साल के, 15 साल के, वो भी पिए सुबह शाम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके सिम्टम्स जो हैं ये कम होंगे क्योंकि ठंडा है, आपके ब्लड को भी ठंडा रखेगा और ब्लड को भी पतला करेगा। ये सुबह शाम आप पी सकते हैं और इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और इसमें आप हमारी दवाई मंगा सकते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, इसमें आपको जो है डीपी में पूरा सब डिटेल्स मिल जाएगी जो व्हाट्सअप की प्रोफाइल में होता है। आपको कैसे दवाई मंगानी है, ऑनलाइन वेबसाइट भी दी हुई है, एड्रेस भी दिया हुआ है। आप क्लिनिक पर आकर दवाई ले सकते हैं, अपने आप को दिखा सकते हैं। कोई भी हमारी दवाई का साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और जब ये आप ये दवाई खाएंगे तो 60 से 70% आपको लाभ मिलेगा आपकी इम्यूनिटी पावर के ऊपर। आप कैसी आपकी बॉडी है उसके अनुसार आपको बता दिया जाएगा आपको कितना लाभ होगा इस दवाई से। और 6 से 7 महीने तक, किन्हीं को ज़्यादा प्रॉब्लम से 8 से 9 महीने तक ट्रीटमेंट इसमें होता है। कोई भी साइड इफ़ेक्ट हमारी दवाई का नहीं होता और जड़ से ये प्रॉब्लम्स ख़त्म होती है। और इसमें मैंने आपको परहेज़ बता दिया क्या आपको खाना है क्या नहीं।
लक्षण मैंने आपको बता दिए हैं, और इसमें आपको दवाई कैसे लेनी है हमसे आप मंगा सकते हैं। और ये जो दवाई जो जाती है बाई कोरियर, तो हम जल्द से जल्द पहुँचाने की कोशिश करते हैं कि आपके पास जल्द से जल्द दवाई पहुँचे और आप इसका लाभ उठा सकें। और अब इसमें अपने आपको ध्यान रखना है, केंद्रित ना करें, योगा बिल्कुल ना करें, अपने माइंड को कंसंट्रेट ज़्यादा ना करें, योगा बिल्कुल नहीं करना। बहुत लोग तो रनिंग कि जी मैं दौड़ रहा हूँ या जिम जा रहा हूँ, ये सब बिल्कुल नहीं करना। वॉक भी करनी है आपको, बहुत धीरे धीरे हल्के हल्के, जिससे कि आपका बीपी ना बढ़े। अब मैं चलने को मना नहीं कर रहा हूँ, आप चलिए, धीरे धीरे चलिए, तो इससे आपके सिम्टम्स जो हैं ये बढ़ेंगे नहीं और आप अपने आप को ठीक रख सकेंगे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मैं अब फिर कह रहा हूँ, दोबारा काफ़ी बार बोल चुका हूँ, डॉट का प्रयोग बिल्कुल ना करें। इसमें आपकी नस भी सूख सकती है, दिमाग भी सूख सकता है और नस डैमेज भी हो सकती है। डॉट का प्रयोग कानों में दोनों में लगाना नहीं, कोई लीड म्यूजिक सुनना नहीं, बिल्कुल भी आपको ये नहीं करना है, इससे अपने आप को बचाना है। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया। देश में ही नहीं, विदेशों में भी हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।